نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قل آمنت بالله ثم استقم أو كما قال عليه الصلاة والسلام حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ عمل تمہارے لیے زندگی پر کافی ہوگا کہ اللہ پر ایمان لاؤ اور کہو میں اللہ پر ایمان لے آیا اور پھر اس پہ استقامت اختیار کرو, قائم ہو جاؤ. اس حدیث پاک کو ہم نے ابتدا میں جب سے استقامت کے موضوع پر درس حدیث کو سلسلہ وار ہم نے شروع کیا, اس حدیث پاک کو پڑھا, اور اس حدیث پاک کا بنیادی مضمون اور بنیادی پیغام استقامت ہے. سو استقامت کے موضوع پہ تسلسل سے گفتگو شروع ہو گئی. آج بھی استقامت کے موضوع پر ہم گفتگو انشاءاللہ تعالی قرآن مجید کی روشنی میں کریں گے اور اس قرآن مجید کے حصے کو مکمل کریں گے. اگلے جمعۃ المبارک پر انشاءاللہ اس پر گفتگو حدیث اور پھر اولیاء صوفیہ اور عرفا کی زبان میں اس پر جو گفتگو ضروری ہے اس کا بیان کریں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فاطر, ہم نے پچھلا ریفرنس جو قرآن مجید سے دیا استقامت کے موضوع پر وہ سورہ نحل کا تھا, اور اس کی آیت نمبر 92 کے مضمون پر ہم نے یہ بیان مکمل کیا تھا پچھلے جمعۃ المبارک میں, جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مثال دی تھی وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَاقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا. تو غزل کا لفظ قرآن مجید سے ثابت ہو گیا. غزل کا لفظ قرآن مجید میں آ گیا. تو غزل کہتے ہیں سود کو. کیا؟ سود جو کاٹا جاتا ہے نا اس کو غزل کہا. تو وہ سود بھی چونکہ ایک سلاخ ہوتی ہے, بس وہ عام کاٹ کے رکھتے نہیں جاتے, اس ایک ہی سلاخ کے ارد گرد کاٹ کے اس کو بناتے چلے جاتے ہیں, اٹی بنتی ہے. وہ اٹی ایک سلاخ کے گرد گھومتی ہے, وہ غزل ہے. تو غزل بھی کسی ایک کے گرد گھومتی رہتی ہے. جب کوئی غزل لکھتا ہے تو وہ خود کو اٹی کی مانند بنا دیتا ہے. جب کوئی غزل لکھتا ہے تو خود کو اٹی کی مانند بنا دیتا ہے اور کسی کے ارد گرد گھومتا رہتا ہے, اور اٹی کی طرح, زلیخا کی اٹی کی طرح خود کو, پھر جیسے سوت بیچا جاتا ہے سوت کی اٹی, تو خود کو ہر وقت تیار رکھتا ہے کہ محبوب کے کوچے میں بک جاؤں, کوچے محبوب میں بک جاؤں. ایسے لفظ ناقدت غزلہا, غزل سے بات یاد آ گئی. ایسے تو بے جوڑ سا جوڑ بنا دیا, میں کہوں گا ایک بے جوڑ سا جوڑ بنا دیا لفظ غزل کا. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اپنے اعمال میں استقامت پیدا کرو, اعمال میں استقامت پیدا کرو, اور اس سوت کاٹنے والی عورت کی طرح نہ ہو جاؤ جس نے مضبوطی سے سوت کاتا اور مضبوطی سے اپنا سوت کاٹ کر پھر اسے توڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. محنت کی اور پھر رائے گاں کر بیٹھی, محنت کی اور پھر رائے گاں کر بیٹھی. فرمایا اس عورت کی طرح نہ ہو جاؤ جو محنت کر کے مضبوط خوبصورت سوت کی اٹی تیار کرتی ہے اور پھر کھول کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے برباد کر بیٹھتی ہے. تو مثال دی کہ نیک عمل کرتے ہو تو وہ تمہاری سود کی اٹی تیار ہوتی ہے, اور پھر انہیں جب استقامت پہ نہیں رہتے تو پھر وہ ٹوٹ کے برباد ہو جاتے ہیں. تو استقامت کی تمثیل دی, ہر ایک نے جدا جدا تمثیل دی ہے استقامت کی. کسی عاشق نے کہا فارسی میں, ماندم کے خار ازبا کشم, ماندم کے خار ازبا کشم, محمل نہا شد از نظر. ماندم کے خار ازبا کشم, محمل نہا شد از نظر, یک لحظہ غافل بودمو صد سالہ منزل دور شد. میں محبوب کے پیچھے اور محبوب کی اونٹنی اور محبوب کے کجاوے کے پیچھے دوڑا دوڑا جا رہا تھا. صدیوں میں ایک پل کی بات ہو رہی ہے, تو وہ کہ میں محبوب کے کجاوے کے پیچھے دوڑا جا رہا تھا, مسلسل دوڑا جا رہا تھا, محنت کر رہا تھا کہ محبوب کے کجاوے کے قریب جا پہنچوں اور پھر پردہ اٹھا کے مکھڑا تک لوں. تو دوڑتے دوڑتے پاؤں میں کانٹے چبھتے گئے, کانٹے چبھتے گئے, جنگل تھا. تو عاشقوں کا دوڑنا جنگل اور صحرا میں ہی ہوتا ہے. ان کا جوڑ دوڑنا, وہ جہاں بھی دوڑتے ہیں ان کی زندگی جنگل اور صحرا کی طرح ہوتی. تو تلووں میں پاؤں میں کانٹے چبھ گئے. تو کہتے ہیں کہ میں ایک لمحے کے لیے جھکا, ایک لمحے کے لیے رکا اور جھکا تاکہ پاؤں سے کانٹا نکال لوں. کجاوا قریب آ گیا تھا, محبوب کا بالکل اب قریب ہی تھا, منزل قریب تھی. میں نے سمجھا کہ اب میں توڑ پہنچ گیا ہوں, راستے میں اب کوئی موڑ نہیں ہے. توڑ پہنچ گیا ہوں, راستے میں کوئی موڑ نہیں ہے, تو اب منزل قریب ہے. تو میں جھک کے کانٹا نکالا کہ سکون آ جائے. بس سکون کی طلب میں جو کانٹا نکالنے کے لیے رکا اور جھکا, اور کانٹا نکال کے جب سر اٹھایا تو محمل محبوب کا کجاوا آنکھوں سے اوجھل ہو چکا تھا.
नाका ए महबूब, वो कहीं दूर जा चुकी थी, महमल आंखों से ओझल हो चुका था। और फिर दूसरे मिसरे में बताते हैं सबक, सबक देते हैं कि बस यक लहजा गाफिल बूदमो, सद साल मंजिल दूर शुद, वो जो 100 साल से मेहनत करके मंजिल के करीब आ पहुंचा था, एक लहजा की गफलत हुई, एक लम्हा की गफलत हुई, उस लम्हे की गफलत ने 100 साल की मंजिल को दूर कर दिया। मकसद ये कि मंजिल मिलती है 100 साल की मेहनत से, मंजिल को पाने में इतना वक्त लगता है, इतनी मुशक्कत होती है, इतनी रियाजत होती है कि गोया सदी लगती है मंजिल के करीब पहुंचने में, और उसको खो देने में एक लम्हा लगता है। मंजिल को पाने में 100 साल लगते हैं, ऐसे रफ्ता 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 कांटे चुभते, धक्के खाते, गिरते उठते संभलते, भूख प्यास बर्दाश्त करते, वतन बेवतन होते, 100 साल इन मुशक्कतों से अजियतों से गुजरते हैं, मंजिल करीब पहुंचती है। तो मंजिल के कुर्ब को पाने में सदी लगती है और उसे खो देने में एक लम्हा लगता है, और वो लम्हा क्या, लम्हा गफलत, लम्हा। और हमारा हाल यह है कि हमारी जिंदगी, जिंदगी ये गफलत है, हमारी सारी जिंदगी गफलत है, और वहां एक लम्हा की गफलत तारी हो जाए तो सदी 100 साल की मंजिल खो दी जाती है। अब देखें, मुआजना करें, तो इसलिए कहा कि इस्तिकामत की तारीफ क्या है, वो मैं अभी इस्तिकामत की आरिफाना तारीफ और सूफियाना तारीफ की तरफ नहीं आया, अभी कुरानी बयान है, उस पर आऊंगा तो बताऊंगा। तो आप समझें, इस्तिकामत उस तात को कहते हैं जिसमें कभी गफलत ना हो। अगर मुझसे आप सादा सी तारीफ पूछें तो इस्तिकामत की सादा तारीफ है ऐसी तात जिसमें गफलत ना आए, जिसमें लम्हा गफलत ना आए, लम्हा गफलत ना आए। फिर वो महबूब का कजाबा भी मिलता है और पर्दा भी उठता है और दीदार भी होता है, अगर बगैर गफलत के इस्तिकामत रहे। तो जो लोग अकल के सहारे चलते हैं उनके लिए इस्तिकामत का पाना बड़ा मुश्किल होता है। अकल जगह जगह बंदे को मुबतला करती है, शक व शुबा में, वहम व गुमान में, और नकद व तनकीद में, और गर्दाब में डालती है जगह जगह, और इस्तिकामत से दूर करती है। दिल कल्ब, लोगों कल्ब की सवारी अपनाओ, दिल के सवार बनो, अकल के नहीं। अकल की सवारी जगह जगह बिदकती है, उछलती है, गिराती है, वो मंजिल की तरफ इस्तिकामत के साथ नहीं जाती। अकल चूंकि आशिक है, अकल चूंकि सरापा इश्क है, इसमें तकना ही नहीं है किसी और तरफ, सीधा महबूब के घर की तरफ जाता है, मंजिल की तरफ जाता है। इसलिए गालिबन अल्लामा इकबाल ने कहा कि दस्त रूमी, दस्त बू अली अंदर गुबारे नाका गुम, बू अली अंदर गुबारे नाका गुम, दस्त रूमी पर्दा महमल गरिफ्त। कि बू अली, बू अली अकल का नुमाइंदा है, बू अली सीना, ये नुमाइंदा अकल के तौर पे बयान किया, और रूमी नुमाइंदा इश्क है। तो कहा कि बू अली सीना भी दौड़ा, बू अली भी, कि महबूब के कजावे तक पहुंचे और पर्दा उठा के देख ले, और रूमी भी दौड़ा, यानी अकल भी दौड़ी और इश्क भी दौड़ा, दौड़े दोनों नाका महबूब की तरफ, महबूब के जलवे के लिए। फर्क इतना हुआ, अकल करीब करीब पहुंच गई मगर ऊंटनी के पांव से जो गर्द उठ रही थी, अकल उसी गर्द में गुम होके रह गई, अकल गर्द में गुम होके रह गई, और दस्ते रूमी, रूमी इश्क का हाथ बढ़ा, गर्द से निकल गया, वो बढ़ के उसने पर्दा उठा लिया, पर्दा उठा लिया और जलवा कर लिया। तो इस्तिकामत के लिए वो रास्ता है। अब उसको अल्लाह पाक ने सूरह फातिर में बयान किया, आयत नंबर 32, फरमाया ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا, फिर हमने इस किताब का वारिस बनाया, कुरान का वारिस बनाया उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ऐसे लोगों को वारिस बनाया, الذين اصطفينا من عبادنا, जिनको हमने अपने बंदों में से चुन लिया था, उम्मत मुहम्मदी उम्म में से, उम्मतों में से चुन ली गई, मुंतखब हो गई। और फरमाया अब इस उम्मत में तीन तरह के तबके, इस उम्मत में मोमिनों की, क्योंकि कुरान का वारिस कहा है ना, इसमें काफिर शामिल अब इस मजमून में नहीं है, क्योंकि वारिसान किताब है, तो वारिसान कुरान में फरमाया तीन तबके। फमिनहुम ज़ालिमुन लिनफ्सिही, एक तबका वो है मोमिन, मुसलमानों में, मुसलमानों में किताब के वारिसों में, इस बात को ज़हन में रख ले, इससे मुराद काफिर नहीं है, ये बात बड़ी अहम है, क्योंकि सिर्फ मिनहुमुज़ ज़ालिमून नहीं कहा कि उनमें से एक तबका ज़ालिमों का है, यह नहीं कहा, ज़ुल्म अलल इतलाक नहीं कहा, फरमाया ज़ालिमुन लिनफ्सिही, अपनी जान पर जुल्म करने वाले, इससे मुराद गुनाहगार हैं, इससे मुराद कुफार नहीं। मुतलक अज़ालिम आए तो मुराद काफिर मुशरिक होगा, हो सकता है, मुतलक अज़ालिम से मुराद काफिर मुशरिक हो सकता है, मगर जब कैद आ जाए ज़ालिमुन लिनफ्सिही, अपनी जान पर जुल्म करने वाले, इससे मुराद कुफार नहीं बल्कि मोमिन गुनाहगार हैं। जैसे फरमाया वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अन्फुसहुम जाऊका, तो मोमिनों के लिए, काफिरों के लिए नहीं, अगर अपनी, जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म कर लिया, जाऊका महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी बारगाह में आ जाएं या आ जाते और अल्लाह से माफी मांग लेते
और आपकी बारगाह में आकर माफी मांगते और आप भी उनकी सिफारिश कर देते तो अल्लाह का क्या जाना था, वो वहीं खड़े उनकी तौबा कबूल कर लेता और रहमत के दरिया बहा देता। ये जुमला समझाएं अरबी में कि अल्लाह का क्या जाना था, वो वहीं खड़े। क्यों मैंने कहा वहीं खड़े? आप कहेंगे ना मैं कभी भी ज़ौक में भी कोई जुमला नहीं बोलता जिस पर सनद कुरान का लफ्ज ना दे और हुज़ूर की हदीस की नस ना दे। मैं ज़ौक में भी ऐसी बात नहीं करता, ज़ौक भी मेरा जंजीर में पाबंद रहता है, ज़ौक भी पाबंद रहता है। अलग बात है कि उसकी वजाहत की नौबत या मौका आए या ना आए, आ गया तो वजाहत कर दी, ना आया तो आगे गुजर गए। मगर एक बात रहे कि ज़ौक भी मेरा आज़ाद नहीं है, वो भी कैदी है। तो मैंने ये जो कहा ना कि अगर हुजूर महबूब तुम्हारी बारगाह में आ जाते जिन्होंने जानों पर जुल्म कर लिया था तो मैं अपनी जान पर जुल्म करने वाले का माना मुतय्यन कर रहा हूँ, ये मुराद कुफार नहीं मोमिन गुनाहगार हैं, और आकर वस्तग़फिरुल्लाह अल्लाह से माफ़ी मांग लेते हैं, वस्तग़फर लहुम रसूल और रसूल भी दो मीठे बोल उनकी सफ़ात में बोल देते, उनके लिए रसूल भी सिफारिश कर देता। तो इस मुकाम पर महज माफ़ी मांगने से, अल्लाह से माफ़ी मांगने से काम नहीं चला, इस मुकाम पर महज अल्लाह से माफ़ी मांगने से काम नहीं बना। अल्लाह ने शर्त लगाई है वस्तग़फर लहुम रसूल, वस्तग़फिरुल्लाह वस्तग़फर लहुम रसूल, अल्लाह से माफ़ी मांग लेते ये हो गई दुआ, और रसूल भी उनके लिए बख्शिश की सिफारिश कर देते, ये हो गई शफात और तवस्सुल, शफात और तवस्सुल वसीला। तो फिर क्या आगे मैंने कहा अल्लाह का क्या जाना था, वहीं खड़े खड़े माफ कर देता। ये जो मैंने कहा ये अख्ज़ किया यहां से लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा, अल्लाह ने ये नहीं कहा, यहां लफ्ज़ बोला ये नहीं कहा इन्नहु काना तव्वाबर रहीमा नहीं कहा, फरमाया लवजदुल्लाह, वो अल्लाह को पा लेते, वो यकीनन अल्लाह को पा लेते, वहीं पा लेते। किस हाल में? तव्वाबन रहीमन, बड़ी तौबा कबूल करने वाला और रहमत के दरिया बहाने वाला, उस अल्लाह को इस हाल में पा लेते। आप समझे इसका मैंने मुराद अख्ज़ की, वहीं खड़े ही माफ कर दे, खड़े खड़े माफ कर दे। फर्क दो बातों में। अब सूरह नसर को ज़हन में लाइए, इज़ा जा नसरुल्लाह वल फतह, वहां ये तवस्सुल नहीं है आका की बारगाह की हाजिरी का जिक्र, बोलिए अल्लाह की बारगाह की हाजिरी और वसीला का जिक्र नहीं है। अब जहां ये हाजिरी नहीं है वहां भी खुदा की मगफरत के बयान का अंदाज पढ़ें, और जहां बारगाह मुस्तफा की हाजिरी और शफात है वहां भी मगफरत के बयान का अंदाज पढ़ें। फरमाया इज़ा जा नसरुल्लाह वल फतह ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر, अल्लाह की तस्बीह करो, अल्लाह की हमद बयान करो और अल्लाह से माफी मांगो। यहां बारगाह मुस्तफा में जाने और शफात करवाने सिफारिश करवाने का जिक्र नहीं है। सीधी सीधी बात है, बस लोग कहते हैं ना भाई जब अल्लाह ने माफ करना है तो सीधा अल्लाह से ही दरख्वास्त करो, बारगाह मुस्तफा का वसीला क्यों, अहलुल्लाह का वसीला क्यों? इस तवस्सुल की अहमियत इन्हीं दो आयतों का मुआजना करके समझ में आ जाएगी। फरमाया तो जब वरायत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा, तो फिर जब अल्लाह के दीन में लोगों को जौक दर जौक शामिल होता देख लो और अल्लाह की मदद नुसरत आ जाए तो फिर क्या करो? फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक, अल्लाह की तस्बीह करो, तस्बीह भी हो गई अल्लाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बिहम्दि रब्बिक अल्लाह की हमद भी कर ली, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, तस्बीह भी करो हमद भी करो। आगे वस्तग़फिर, और वही फस्तग़फिरुल्लाह, यहां भी वही हुक्म है फस्तग़फिर, अल्लाह से माफी भी मांगो, तलब मगफिरत भी करो, इस्तिग़फ़ार भी करो। तो अल्लाह से माफी बारगाह मुस्तफा में भी जाकर मांगी थी, फस्तग़फिरुल्लाह, मुस्तफा की बारगाह में आकर अल्लाह से माफी मांगो। तो माफी मांगने का अमल यहां भी था और अल्लाह से माफी मांगने का अमल यहां भी है, वस्तग़फिर हो और अल्लाह से माफी मांगो, और यहां वहां सिर्फ माफी मांगने का जिक्र था, यहां माफी भी मांगी, अल्लाह की हमद भी की, अल्लाह की तस्बीह भी की, तीन गुना ज्यादा मिन्नतें समाते हैं। वहां वस्तग़फिरुल्लाह, सिर्फ अल्लाह से माफी मांगी, जब बारगाह मुस्तफा में आए तो फरमाया सिर्फ अल्लाह से माफी मांगो, और उस बारगाह में गए बगैर कहा तीन काम करो, पहले मेरी तस्बीह करो, फिर मेरी हमद करो, फिर माफी मांगो। बारी ताला वहां झट एक ही काम का कहा, मुझसे फकत माफी मांगो। यहां फरमाया पहले तस्बीह करो, फिर हमद करो, फिर इस्तिग़फ़ार करो,